अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर मोहम्मद रफ़ीक होम्योपैथिक क्लिनिक साहिवाल। सर्दी का मौसम शुरू हो रहा है और नज़ला ज़ुकाम खांसी ये आम है। छोटे बच्चे और जिनके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त कम है वो लोग इसका जल्दी शिकार हो जाते हैं। आज मैं आपको होम्योपैथिक के अंदर सर्दी लगने का इलाज बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सर्दी लगने से जो जनरल अलामत पैदा होती है कि जिस्म बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाए। ठंडक की वजह से दिन को नाक चले और रात को बंद हो जाए। गले के अंदर इरिटेशन, हल्की हल्की खांसी हो और जिस्म जो है वो ऐसे दुखे जैसे कि सर्दी लगने से बहुत ज़्यादा दुखन होती है। ठंडक का एहसास भी और साथ बहुत शदीद दर्द भी। तो इसकी दवाई होती है डलका मारा। डलका मारा वनम 5 कतरे 3 दिन तक लगातार लेने हैं। इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा। अगर सर्दी लगने से यानी कि ठंडी हवा जो है वो गले को लगे और गले को लगने से गले के अंदर इरिटेशन पैदा हो जाए, गला अंदर से पक जाए और ऐसे लगे जैसे गले में कोई चीज़ फंसी हुई है, खाना खाते हुए भी दर्द हो, नाक से गाढ़ी रतूबत निकले, खांसी आने से भी रेशा निकले और जिस्म बहुत ज़्यादा दर्द करे, तो उसकी दवाई होती है हेपर सल्फ़र। हेपर सल्फ़र वानम 5 कतरे 3 दिन तक रोज़ाना लेने हैं। इंशाल्लाह ये मामला ठीक हो जाएगा। माँ बाप की खिदमत, 5 वक्त की नमाज और दुरूद शरीफ की कसरत आपको बहुत सारी बीमारियों से बचा सकती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अल्लाह आपको और आपके प्यारों को हमेशा सेहतमंद रखे। आमीन।